ये देखिए मैकबुक प्रो है, ये मैकबुक प्रो में सब बज रहा है। ये देखिए ये केबल नहीं घुस रहा है, देखिए ये नहीं घुस रहा है, ये देखिए ना, इतने में अटक रहा है, इतने में अटक रहा है। उसके बाद मैं अंदर जाके देखा, उसके अंदर कचरा घुस गया, ये देखिए। हाँ, उसको ऐसे पकड़ी, वो नहीं, ओके, फोकस हट गया। नहीं, वो लाइट नहीं आ रहा। अभी बढ़िया है। इधर से मत कीजिए। तो हो जाएगा। मैं एक्चुअली वीडियो भी बना रहा हूँ ना, थोड़ा एंटरटेन भी कर रहा हूँ। वो तो मैं कब का निकल सकता हूँ, लेकिन वो यूट्यूब वीडियो बनेगी नहीं। क्या हो गया? तो अंदाज नहीं मिलेगा दादा। हो गए। इतना दिन में काम किया। अभी देखिए ये चल रहा है वीडियो, घोस्ट इनसाइड माय यूएसबी सॉकेट। आप ऐसा कीजिए, मैं इसको से हिला देता हूँ। मैं ट्विजर लाता हूँ। जब ट्विजर शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, यस यस, इसके लिए तो ट्विजर तो मेरे पास भी है। वो स्टील का है ना। ऑफ करके ना ऑफ करके भी नहीं करना चाहता वो अभी। क्या था क्या वो दिखाई? चना है क्या? दाल नहीं, ऐसे देखने से पता चलेगा। काट का टुकड़ा है दादा। बाप रे, ये तो पहला वो एप्पल का, लोगों को भी, उन लोग भी पता नहीं शायद। हो गया ना अभी? Ghost inside my USB socket. It was the ghost inside my USB socket.